वेलकम टू फूडिस्तान। मैं स्वाति कांवर शेयर करने जा रही हूँ आप सभी के साथ 4 ऐसे तरीके जिससे कि आपको कफ, कोल्ड और खांसी जैसी प्रॉब्लम से आराम मिलेगा। हमको ये प्रॉब्लम अक्सर होती रहती है, स्पेशली सर्दियों के टाइम पे। तो मैं आप सभी के साथ ऐसे 4 तरीके शेयर करूँगी जिनको बनाना काफ़ी आसान है और आपको इनको पी के भी काफ़ी आराम मिलेगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम बनाएंगे काढ़ा, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिए 4 लौंग, 2 हरी इलायची, 1 काली इलायची, 4 काली मिर्च, ये अदरक के 4 टुकड़े, 1 तेजपत्ता, 1 मुलेठी, ये आपको किसी भी शॉप में आराम से मिल जाएगी, और 1 दालचीनी की स्टिक। बाकी आप इसमें तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं, और 1 से 1.5 कप पानी। अब आप एक बर्तन लें और उसमें पानी डाल के उसको हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लें, और जब इसमें उबाल आने लगे तो ये सारे खड़े मसाले डाल के इनको मिला के 2 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे बॉईल करें। 2 मिनट बाद आप फ्लेम को लो करके इसको 8 से 10 मिनट के लिए ऐसे ही उबालें। अगर आपको मुलेठी नहीं मिलती है तो इसके बिना भी आप ये काढ़ा बना सकते हैं। इन खड़े मसालों में काफ़ी गर्मी होती है, जो कि कफ और कोल्ड में काफ़ी फ़ायदेमंद है। मैं भी पर्सनली यही बना के पीती हूँ। 10 मिनट बाद फ्लेम को बंद कर दें और इसको छान लें, और आप इसको गरम गरम पिए। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इसको रात को सोते वक्त ज़रूर पिएँ, 2-3 दिन लगातार। जब भी पिएँ तो ये आधा कप या 3/4 कप ही पिएँ, क्योंकि ये काफ़ी गर्म होता है। आपको इस काढ़े से आराम ज़रूर मिलेगा। अब बनाते हैं अदरक वाली चाय, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिए ये 6 से 7 अदरक के टुकड़े, 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच नींबू का रस, और 1 से 1.5 कप पानी लेना है आपको। अब आप एक बर्तन लें और उसमें पानी डाल के उसको हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लें। जब ये बॉईल होना स्टार्ट हो जाए, इसमें अदरक के ये टुकड़े डाल दें, इनको मिला लें और हाई फ्लेम पे 2 मिनट के लिए ऐसे ही उबालें। 2 मिनट बाद इसको आप फ्लेम लो करके 7 से 8 मिनट के लिए और उबालें। 8 मिनट बाद फ्लेम को बंद कर दें और इसको छान लें। इसको छानने के बाद ठंडा करके, मतलब जब ये हल्का हल्का गर्म हो, तब आपको इसमें ये शहद डालनी है। कभी भी गर्म पानी में हमको शहद नहीं डालना चाहिए। और फिर इसमें ये नींबू का रस डाल दें, इसको अच्छे से मिला लें, और हमारी अदरक वाली चाय तैयार है। इसको हर्बल चाय भी कहा जाता है। ये कफ और कोल्ड के अलावा हमारे इम्यून सिस्टम के लिए भी काफ़ी अच्छी है, और आप इस ड्रिंक को 2 से 3 बार दिन में पी सकते हैं। इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। अब बनाते हैं हमारे अजवाइन और गुड़ का काढ़ा, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिए ये 1 चम्मच अजवाइन, 2 लौंग और 4 काली मिर्च। आप इनको कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। लगभग 2 चम्मच गुड़, और 1 से 1.5 कप पानी। अब आप एक बर्तन लें और उसमें पानी डाल के उसको हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लें। जब इसमें उबाल आने लगे तो आप इसमें ये अजवाइन, काली मिर्च, लौंग डाल के इसको 2 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे उबालें। 2 मिनट बाद फ्लेम को लो करके इसमें ये गुड़ डाल दें, और गुड़ डालने के बाद इसको आपको लो फ्लेम पे ही 8 मिनट के लिए और उबालना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, गुड़ जो है वो पिघलना शुरू हो चुका है, और बस 8 मिनट बाद आप फ्लेम को बंद कर दें और इसको छान लें। हमारा अजवाइन और गुड़ का काढ़ा तैयार है। गुड़ और अजवाइन का ये काढ़ा हमारे कफ और कोल्ड जैसी प्रॉब्लम को सही तो करता ही है, प्लस इसके काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं, जैसे कि हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, डाइजेशन में हेल्प करता है। इसको आप स्पेशली रात के टाइम पिएँ तो आपको ज़्यादा आराम मिलेगा। चलिए अब बनाते हैं हमारा हल्दी वाला दूध, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिए ये 3/4 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच शहद, 1 दालचीनी की स्टिक और 2 हरी इलायची, 1 कप दूध। अब आप एक बर्तन लें, उसमें दूध डालें, उसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लें। जब उसमें उबाल आने लगे तो आप उसमें ये हल्दी पाउडर, दालचीनी की स्टिक और इलायची डाल दें। इनको अच्छे से मिला लें, और अब इस पॉइंट में आप इसकी फ्लेम को लो कर दें और इसको 5 से 6 मिनट के लिए ऐसे ही उबालें। 6 मिनट बाद फ्लेम को बंद कर दें और इसमें से दालचीनी और इलायची को निकाल लें। अब इस पॉइंट में भी आपको इसको थोड़ा ठंडा करके, जब ये हल्का हल्का गर्म हो, तभी आपको हनी डालनी है, और इसको अच्छे से मिला लें। बस हमारा हल्दी वाला दूध भी तैयार है। इस दूध को गोल्डन मिल्क भी कहा गया है। ये हल्दी वाला दूध भी हमारी बॉडी और स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, और हमको बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है। अगर आप ये रेगुलर बेसिस में पीते हैं तो आपको सर्दी जुकाम जैसी कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती है।
ये है मेरी 4 तरीके की होममेड रेमेडीज़। इनसे आपको ज़रूर आराम मिलेगा। बस जिनको हाई बीपी की प्रॉब्लम है या जो प्रेग्नेंट वीमेन है वो इनको थोड़ा सा अवॉइड करें, क्योंकि इनमें काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है, या आप डॉक्टर से पूछ के ही इनको लें। बाकी जैसा कि आपने देखा, आप इसको अपने घर में आराम से बना सकते हैं। सो ये है मेरे 4 तरीके। आप भी इनको ज़रूर ट्राई करें। मुझे कमेंट पे बताएं आपको, आपके फैमिली मेम्बर्स को ये कैसे लगे। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो उसको जल्दी से कर लें, और सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग।